हो गई आज एक और दिन की शुरुआत। और ये हमारे भोले बाबा शिवरात्रि से अगला दिन ये है। काफ़ी हद तक सफाई हो चुकी है और भोले बाबा तो अभी तक चमक रहे हैं। और शिवरात्रि जैसे ही ख़त्म उसके बाद से बारिश हो रही है लगातार, और लगभग बीच में थोड़ा 1 घंटा रुक के बारिश चली रही। एक दिन हो गया लगभग इस बारिश को। बढ़िया है, मौसम बहुत बढ़िया हो रखा है। अभी भी बारिश थोड़ी थोड़ी पड़ी रही है। इतनी बारिश हो चुकी है आज की ये पेड़ भी गिर गए। देखो इतनी हवा चल रही है। और देखो उधर भी गिरे, आगे तक गिरे हुए सारे।